हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल कोयल्स मिनी स्टाइल। और ये मेरा है नया पार्सल, फ्लिपकार्ट से मैंने मंगाया है। ये है ब्लैक टॉप मेरे लिए, क्योंकि मुझे कभी कभी साड़ी के साथ पहनना होता है। जैसे कि ठंडे के समय, ठंडे तो चला गया, अभी गर्मी आ गया है। तो मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत सॉफ्ट है, बहुत अच्छा है, मुझे तो बहुत पसंद लगा। ये मेरी बहन ने पहना है, हम लोग को उसको पहले पहनाया, फिर उसके बाद मैं ट्राई करूँगी। मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया। तो बाय बाय।